बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज आप लोगों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का थिन क्रस्ट पिज़्ज़े की रेसिपी लेकर आई हूँ। ठीक है जी, पिज़्ज़ा कहते ये पिज़्ज़ा कहते ने जो भी कहते थोड़ा समझ तो आ गई है ना। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने 2.5 कप जो है वो मैदा ले लिया है। कप जो है वो आपने अपने हिसाब से ले लेना है। 250 ml वाला जो कप होता है जो कि बेकिंग में इस्तेमाल होता है वो वाला मैंने लिया है 2.5 कप। और इसको छान लेना है। ठीक है, आप छानेंगे तो उतना अच्छा पिज़्ज़ा बनेगा। तो मैदे को छान कर मैंने एक परात में जो है इसको निकाल लिया है। इसके बाद यहाँ पर मैंने 1/4 कप जो है ये दूध लिया है, इसको माइक्रोवेव में गर्म कर लिया है। अगर आपके पास गर्म दूध है तो वो भी ठीक है। ठीक है जी, अब हम इसमें जो है क्या डालेंगे, 1/4 टीस्पून नमक और हाफ टी स्पून जो है इसमें हम शामिल कर देंगे चीनी। साथ ही साथ इसमें हम 1 टीस्पून जो है वो ये शामिल कर देंगे। ठीक है जी, और इसको जो है हम कर देंगे मिक्स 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 मिक्स। ठीक है, उसके बाद हम इसको रेस्ट दे देंगे 10 मिनट्स के लिए। यहाँ पर जो है वो मैंने चिकन बोनलेस ले लिया है 200 ग्राम। ठीक है, और इसको जो है मैरिनेट करेंगे। मैरिनेट करने के लिए यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर मैंने ले लिया है 1 टीस्पून नमक, 1/4 टीस्पून काली मिर्च का पाउडर और 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। ठीक है जी, ये सारे स्पाइसेस जो है हम इसमें शामिल कर देंगे। साथ ही साथ इसमें मैं शामिल करूँगी 1 टीस्पून लेमन जूस। ठीक है, और उसके साथ 1 टीस्पून ही हम इसमें शामिल कर देंगे सोया सॉस। ठीक है जी, बस। अगर आपके पास बारबेक्यू सॉस है या दूसरी कोई सॉस पड़ी हुई है, ठीक है, तो वो आप शामिल कर सकते हैं, लेकिन मुझे सोया सॉस मेरे पास पड़ी हुई थी तो मैंने इसको शामिल कर दिया। अब हम इसको मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स हो गया। अब हम इसको जो है ना मैरिनेशन के लिए रख देंगे तकरीबन 1 घंटे के लिए। मैंने 2 टेबलस्पून जो है वो बटर शामिल कर दिए है। ठीक है, आप चाहें तो ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बटर का टेस्ट ज़्यादा अच्छा आएगा। यहाँ पर एक अंडा ले लिया, रूम टेम्परेचर पे था, इसको शामिल कर दिया है। ठीक है जी, और ये जो मैंने राइस होने के लिए रखा था 10 मिनट हो गए। ये देखें इसमें बबल्स बनना शुरू हो गए हैं। तो अब इससे जो है वो मैं आटा गूँध लूँगी, बटर को और अंडे को। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा दूध शामिल करेंगे और इसको जो है गूंद लेंगे। सॉफ्ट सा जो है आपने आटा गूंद लेना है। अपने हाथों को ग्रीस कर लेना है। ठीक है जी, मक्खन के साथ कर लें या ऑयल के साथ। उसके बाद हथेली की मदद से जो है वह आपने इसको गूंदना है तकरीबन 10 मिनट के लिए, अनटिल के ये बहुत ही अच्छी सी डो रेडी हो जाए। कितनी सॉफ्ट हमारी डो जो है वो रेडी हो गई है। अब यहाँ पर मैं एक बाउल ले लूँगी और उसके अंदर जो है हम इसको शिफ्ट करेंगे। ठीक है, अब हम इसको रेस्ट दे देंगे तकरीबन 1 घंटे के लिए कवर करके। 1 घंटे के बाद मिलते हैं। ये चिकन जो है वो मैंने मैरिनेट करने के लिए रखा था, ये मैंने अब निकाल लिया और यहाँ पर जो है वो मैंने एक फ्राई पैन ले लिया और उसमें ऑयल गर्म कर लिया है। ठीक है, अब ये वाला चिकन जो है मैं इसके अंदर डालूँ। चिकन जो मैंने इसमें डाल दिया। अब इसमें जो है ना टिक्का मसाला जो है वो मैं 1 टीस्पून डाल दूँगी। ठीक है, इससे टेस्ट जो है ना पिज़्ज़े का बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। इसको अच्छे से जो है चिकन को फ्राई कर लेती हूँ मैं। अब लेकिन ये चिकन बहुत अच्छे तरीके से फ्राई हो गया। अब जो है मैं चूल्हा बंद कर दूँगी। अच्छा जी, यहाँ पर चिकन भी आ गया और ये मैंने डो जो है बना कर रखी थी, ये बहुत ज़्यादा देखें बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है माशाल्लाह से। तो क्योंकि मैं घर के काम करने लगी थी तो इसको 2 घंटे हो गए, लेकिन 1 घंटा ही जो है इसके लिए काफ़ी है। तो अब इसको जो है यहाँ पर मैं ट्रे में रखती हूँ। ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर मेरे पास पिज़्ज़ा सॉस है। आप या तो रेडीमेड ले लें, ठीक है, या फिर आप घर में बना सकते हैं। तो पहले मैंने बहुत पहले पिज़्ज़ा बनाना सिखाया ना, उस पर है इसका बनाने का तरीका, तो मेरे पास टाइम नहीं था इसलिए मैंने जो है मार्केट से मंगवा लिया। चले मैं अब डो को इस पे निकाल लेती हूँ। डो निकाल लिया। अब इसको जो है हम 2 हिस्सों में जो है वो कट कर लेंगे और इसके जो है ना 2 पिज़्ज़े बनेंगे। ठीक है, तो मैं दोनों को अलग-अलग कर लेती हूँ। मैंने पिज़्ज़ा पैन ले लिया। अब हम इसको जो है ऑयल से ग्रीस करेंगे सारा। ठीक है, मैंने अच्छे से ग्रीस कर लिया। अब इसके ऊपर जो है वो मैं पेड़ा रख दूँगी। अच्छा, आप लोग भी कह रहे हो कि मैं दिखा नहीं रही हूँ, कैमरा बंद कर दी क्योंकि मेरा कैमरा स्टैंड जो है वो होल्डर जो है वो ख़राब हो गया है, इसलिए मुझे स्टॉप करके तो फिर उठा के चीज़ रखनी पड़ती है। फिर मैं दोबारा से कैमरा ऑन करती हूँ। तो अभी मैं इस पर पेड़ा रखती हूँ। जो है ना उसको आपने थोड़ा ऑयल लगा लेना है और इसको जो है ना बिल्कुल एक थिन क्रस्ट बना लेना है। मतलब जितना ये पैन है ना इतना मैं इसको बड़ा कर लेती हूँ, फिर हाथ की मदद से फैला लेती हूँ। अच्छा जी, आप फोक की मदद से जो है हम इसमें इस तरीके से कर लेंगे। ठीक है, कहीं कहीं पे
ऊपर जो है पिज़्ज़ा सॉस लगाएंगे, ठीक है जी। इस तरीके से पिज़्ज़ा सॉस लग गई है। अब इसके ऊपर जो है मोज़रेला चीज़ जो है वो आपने डाल देनी है। आप अपनी मर्ज़ी से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं, लेकिन मुझे ज़्यादा पसंद है और मेरे घर में भी जो है वो ज़्यादा खाते हैं, तो इसलिए मैं ज़्यादा इसके ऊपर डाल देती हूँ। उसके बाद जी हम डालेंगे चिकन। आप अपनी मर्ज़ी से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। मैं थोड़ा ज़्यादा इस्तेमाल करूँगी बिकॉज़ वी आर चिकन लवर्स, ठीक है जी। इस तरीके से उसके बाद जो है ना हम इसमें यहाँ पर भी डाल देते हैं, थोड़ा थोड़ा कम है, ठीक है, क्योंकि हम बाज़ार से थोड़ी ले रहे हैं, हम तो अपना बना रहे हैं। अच्छा जी, उसके बाद यहाँ पर मैंने ले लिए हैं शिमला मिर्च काट के रखी है, प्याज और छोटी जो है ना सब्ज़ मिर्च कट कर ली है, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने ऑलिव्स नहीं लिए, ठीक है, आपकी अपनी मर्ज़ी है, आप ऑलिव्स ले लें या ना लें, ठीक है। मेरे घर में कोई इतने शौक से नहीं खाता, तो मैंने इस चीज़ को फिर स्किप कर दिया था। अब हम जो है ना इसके ऊपर जो है ग्रीन चिली जो है वो कहीं कहीं जो है वो डाल देंगे, ठीक है। ज़्यादा नहीं डालनी है आपने, स्पाइसी करना तो डाल दें, अगर इतना ज़्यादा नहीं आपको ज़रूरत तो ना डालें। अब हम इसको जो है वो बेक कर लेंगे 200 डिग्री सेंटीग्रेड पे आपने ओवन को कर लेना है, ठीक है, और 20 से 25 मिनट के लिए इसको बेक करना है। मैं ओरिगेनो डालना जब भूल गई थी तो ओवन में मैंने रख दिया था, तो आप जो है हम यहाँ पर ओरिगेनो इसके ऊपर जो है स्प्रिंकल कर देंगे और अब हम इसको बेक कर लेते हैं। हमारा जो पिज़्ज़ा है, ठीक है, वो बिल्कुल रेडी हो गया। अब हम इसको जो है कट कर लेंगे पिज़्ज़ा कटर से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपको जो है ना एक स्लाइस जो है वो उठा के दिखाती हूँ। ये बहुत ज़्यादा गर्म है और ये चीज़ चेक करें, ठीक है जी। ये हमारी है फाइनल लुक पिज़्ज़े की। इसकी चूंच जो है ना, चूंच भी हम उठा लेते हैं, ये ले, ठीक है। तो ये जो है हमारी है फाइनल लुक पिज़्ज़े की। बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही डिलीशियस। आपने इसको लाजमी ट्राई करना और मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है कि आपको मेरी ये पिज़्ज़े की रेसिपी जो है वो कैसी लगी है। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी आज की रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसको ज़रूर लाइक कीजिएगा और इसका जो क्रस्ट है ना वो चेक करें ज़रा कितना थिन है, ये चीज़ है ना लटक रही है, तो इसका क्रस्ट बहुत ज़्यादा थिन है, चेक कर लें। तो अब आपने इसको ज़रूर ट्राई करना है, ठीक है जी। खुश रहें, आबाद रहें, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। खा तस्वीर।